सो हेलो एवरीवन, वेलकम टू लाइव सेशन ऑफ मोनोलॉग क्लासेस। सो इन दिस सेशन आई विल डिस्कस विद यू द हिंदू न्यूज़पेपर एंड आई विल डिस्कस विद यू सम ऑफ द इम्पोर्टेंट न्यूज़ इन टुडेज़ न्यूज़पेपर। सो द फर्स्ट न्यूज़ इज़ गोटाबाया अपॉइंट्स एज श्रीलंका प्राइम मिनिस्टर। सो दिस न्यूज़ इज़ इम्पोर्टेंट for MCQ. So now you know that there is some economical crisis in the Sri Lanka, that is a neighboring country, and in that economic crisis the president has given resignation there, and now Sri Lankan president Gotabaya Rajapaksa on Thursday appoint former prime minister रानिल विक्रम सिंघे। सो अब रानिल विक्रम सिंघे अपॉइंट किए गए हैं और ये देखेंगे वहाँ की इकोनॉमी को, ठीक है। सो नाउ वी कम टू द नेक्स्ट न्यूज़। दिस न्यूज़ इज यू नीड नॉट टू रीड दिस न्यूज़ कंप्लीट। नाउ वी कम टू नेक्स्ट। सो नाउ द अनदर कंट्री दैट इज़ फिनलैंड is also trying to get the membership of NATO. So NATO is the North Atlantic Treaty Organization, and all of you are aware that this NATO is in news since last 2-3 months. Earlier this Ukraine tried to get the membership of NATO, but Russia attacked on the Ukraine and Russia wanted that it should not take the membership of NATO, because if it will take the membership of NATO then it will be against the security interest of Russia. Similarly, now the Finland leaders wants to get the membership of NATO, but Sweden has given the warning that if you will take the membership of NATO then you will face the same consequences as were faced or as are being faced by the Ukraine in the our neighboring area. So now the question arises that whether the demands of any country to join the NATO is unjustified according to the law. So the answer is that this demand is not unjustified, because every sovereign country has the right to take the membership of any organization. But whether the claim like the country as Russia or the in this case the Sweden, whether their claim is justified that they are not allowing any member to take the membership of NATO, and they are thinking that if they will take the membership of NATO then their security interest will also be jeopardized or hampered. So in this situation basically every country also have the right to protect its own sovereignty, protect its own citizens, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो जो दोनों के क्लेम हैं वो सही हैं, ठीक है, लेकिन किसी भी कंट्री के पास अपनी सिक्योरिटी करने का राइट तब होता है व्हेन दैट कंट्री हैज़ रीजनेबल एप्रीहेंशन दैट द सिक्योरिटी ऑफ दैट कंट्री मे बी जेपरडाइज। सो इन दिस केस अभी जैसे कि यूक्रेन ने मेम्बरशिप ली भी नहीं थी और रशिया ने उस पर अटैक कर दिया, और यूक्रेन ने ये भी कहा कि नाउ इट विल नॉट गो फॉर मेंबरशिप ऑफ नेटो, लेकिन स्टिल द अटैक्स ऑफ रशिया आर कंटिन्यूज, ठीक है। सो अभी भी रशिया के अटैक कंटिन्यूज हैं। सो क्या ये इंटरनेशनल लॉ के हिसाब से सही है या गलत है? सो दिस कैन नॉट बी स्ट्रिक्टली जस्टिफाइड इन द इंटरनेशनल लॉ। इसको इंटरनेशनल लॉ में पूरी तरह से हम जस्टिफाई नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि एवरी कंट्री इज इंडिपेंडेंट, एवरी कंट्री इज सॉवरिन, so it can take the membership of any organization. But since Russia is a very powerful country and it is the part of this UN Security Council or permanent member of UN Security Council, so no strict action can be taken against the Russia. That is the reason that no country is coming to support Ukraine. So now the second issue is like Finland and this Sweden. Now we come to the next news. Now this news is important. With the delimitation over, a look at stale
ऑफ स्लेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर. सो नाउ यू नो दैट देर इज़ अ डिलिमिटेशन इन द स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर. सो हेयर दिस न्यूज इज नॉट इम्पॉर्टेंट बिकॉज दिस न्यूज कंटेन ऑल द पॉलिटिकल इन्फॉर्मेशन, बट द टॉपिक और द वर्ड डिलिमिटेशन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ऑल ऑफ यू. सो फ्रॉम दिस यू मे बी आस्क टू काइंड ऑफ क्वेश्चन. वन, यू मे गेट ए पैराग्राफ फ्रॉम द दिस टर्म डिलिमिटेशन, एंड सेकेंड यू मे गेट सम MCQs इन योर GS दैट कि रिसेंटली किस स्टेट में अभी क्या हुआ है, डिलिमिटेशन कमीशन हुआ है. तो रिकमेंडेशन थी कि 5-6 स्टेटों में डिलिमिटेशन कमीशन हो, लेकिन अभी केवल जम्मू एंड कश्मीर में ही ये सक्सेसफुल हो पाया. नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल अंडरस्टैंड दैट व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ टर्म डिलिमिटेशन. तो डिलिमिटेशन का मतलब क्या होता है? सो बेसिकली डिलिमिटेशन मीन्स रीड्रॉइंग द बाउंड्री ऑफ द पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूएंसी. सो सपोज किसी भी स्टेट में जितने भी उसकी सीट्स हैं, लाइक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की सीट्स हैं और मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली की सीट्स हैं, सो यहाँ पर डिलिमिटेशन कमीशन का मेन काम होता है कि उसकी बाउंड्रीज को क्या कर देना, रीड्रॉ कर देना. रीड्रॉ का मतलब बाउंड्रीज में चेंज कर देना. सो दिस डिलिमिटेशन कमीशन इज अपॉइंटेड बाय द प्रेजिडेंट. सो यू गॉट दिस टू और थ्री इंपॉर्टेंट पॉइंट हेयर. फर्स्ट पॉइंट इज दैट रिसेंटली डिलिमिटेशन कमीशन हैज़ डन इट्स वर्क इन द जम्मू एंड कश्मीर. सेकेंड पॉइंट क्या है? सेकेंड पॉइंट ये है कि डिलिमिटेशन कमीशन इज अपॉइंटेड बाई द प्रेजिडेंट. एंड थर्ड पॉइंट ये है, हु इज द चेयरपर्सन ऑफ डिलिमिटेशन कमीशन. सो दिस इज इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन. अब यू मे से इट, रंजना प्रकाश देसाई. तो रंजना प्रकाश देसाई वॉज द चेयरपर्सन ऑफ डिलिमिटेशन कमीशन विच वेंट टू द स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर. सो जनरली द नेम ऑफ द मेंबर्स इज नॉट आस्क इन योर एग्जामिनेशन, रदर यू आस्क द चेयरपर्सन नेम्स इन द दिस डिलिमिटेशन कमीशन. तो अब हम आते हैं थोड़ा सा जम्मू कश्मीर की बात करते हैं, बट वी विल टॉक ओनली रेलिवेंटली. सो बेसिकली नाउ सिंस द जम्मू एंड कश्मीर हैज़ बीन कॉन्स्टिट्यूटेड और इन टू आर टू यूनियन टेरिटरीज, वन इज़ लद्दाख एंड अदर इज जम्मू एंड कश्मीर. सो जम्मू एंड कश्मीर में डिलिमिटेशन कमीशन को अपॉइंट किया गया. क्यों? क्योंकि जैसे ही आर्टिकल 370 को हटाया गया, विच यूज टू गिव द स्पेशल स्टेटस टू द स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, तो यहाँ पर कुछ पॉलिटिकल इशूज़ थे और यहाँ पर फिर से इलेक्शन कराने हैं. तो यहाँ पर फिर से इलेक्शन क्यों कराने हैं? बिकॉज देर आर 3 यूनियन टेरिटरीज इन अवर कंट्री विच हैव द लेजिस्लेटिव असेंबलीज एज वेल. नंबर वन इज दिल्ली, सेकेंड इज पॉन्डिचेरी एंड थर्ड इज जम्मू एंड कश्मीर. सो ये ऐसी यूनियन टेरिटरी है. ऑल दो जम्मू एंड कश्मीर हैज़ बिकम अ यूनियन टेरिटरी, सो यूनियन टेरिटरी में तो यूनियन टेरिटरी कम्स अंडर द डायरेक्ट कंट्रोल ऑफ द प्रेजिडेंट, लेकिन फिर भी इस यूनियन टेरिटरी को वी हैव गिवन अ स्पेशल स्टेटस. तो हमने इसको स्पेशल स्टेटस दिया है, तो इस स्पेशल स्टेटस की वजह से इसमें डिलिमिटेशन कमीशन होगा, और क्योंकि यहाँ पर इलेक्शन होंगे. ठीक है, तो यहाँ पर जम्मू में 6 सीट्स को इंक्रीज किया गया है और उसमें कश्मीर में 1. ठीक है, नाउ वी कम टू नेक्स्ट. यू नीड नॉट टू रीड द फुल न्यूज, रादर यू शुड रीड द रेलिवेंट पोर्शन ओनली. नाउ दिस इज अगेन वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज ऑन द क्वेश्चन ऑफ नोटिफाइंग माइनॉरिटीज. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम योर एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू. सो बेसिकली अ PIL हैज़ बीन फाइल्ड, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन हैज़ बीन फाइल्ड इन ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट, एंड दिस पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन चैलेंज द वैलिडिटी ऑफ सेक्शन 2F ऑफ द नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन और NCME एक्ट 2004. बेसिकली दिस सेक्शन गिव्स द राइट टू द सेंट्रल गवर्नमेंट टू नोटिफाई द माइनॉरिटीज और टू डिसाइड दैट हु विल बी ट्रीटेड एज माइनॉरिटी इन अवर कंट्री. सो पहला कंसर्न पेटिशनर का ये है कि हमारे देश में जो माइनॉरिटी हैं वो सेंट्रल लेवल पर अपॉइंट की जाती हैं, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट के पास राइट है कि वो किसी भी कम्युनिटी को एज ए माइनॉरिटी कम्युनिटी डिसाइड कर सकती है. फॉर एग्जाम्पल मुस्लिम एंड क्रिश्चियंस एंड जैन सिख ऑल आर माइनॉरिटी.
बट कंसर्न यहाँ पर पेटिशनर का ये है कि अगर किसी भी कम्युनिटी को हम माइनॉरिटी कम्युनिटी डिक्लेयर करते हैं तो वो नेशनल लेवल पर होती है, लेकिन इससे क्या होता है कि जैसे ये सिक्स जो क्लास के लोग हैं ये माइनॉरिटी में आते हैं, लेकिन कहीं पर ये लोग मेजॉरिटी में भी हैं। सो द कंसर्न ऑफ दिस पेटिशनर इज़ दैट कि ये स्टेट लेवल पर होनी चाहिए, तो माइनॉरिटी का डिसीजन शुड बी एट द स्टेट लेवल एंड स्टेट शुड बी गिवन पावर टू डिसाइड दैट वेदर अ कम्युनिटी इज माइनॉरिटी और नॉट। ठीक है, उसका कॉन्सिक्वेंसेस क्या होगा, जैसे हिंदू लोग हैं तो हिंदू कई स्टेट्स में क्या आते हैं, माइनॉरिटी में आते हैं। जैसे अगर आप देखें कि कश्मीर में मुस्लिम लोग जो हैं वो मेजॉरिटी में हैं और हिंदू माइनॉरिटी में हैं। तो अब अगर ये सेंट्रल लेवल पे डिसाइड ना होकर स्टेट लेवल पे डिसाइड हो, सो वाट एवर बेनिफिट्स मुस्लिम्स और द अदर रिलीजन्स पीपल लाइक सिख और जैनिज्म आर गेटिंग इन द होल ऑफ इंडिया और ऑन द बेसिस ऑफ माइनॉरिटी, तो उस वो बेनिफिट सेम बेनिफिट शुड ऑल्सो बी गिवन टू हिंदूज वेयर एवर और एट वॉट प्लेसेज हिंदूज आर इन द माइनॉरिटी। तो जिस जिस प्लेस पर हिंदू माइनॉरिटी में हैं वहाँ पर हिंदू को भी माइनर ट्रीट किया जाना चाहिए, और ये माइनॉरिटी का डिसीजन जो है इट शुड नॉट बी एट द नेशनल लेवल, रादर इट शुड बी एट द स्टेट लेवल। स्टेट शुड बी गिवन एक्सक्लूसिव राइट टू डिटरमाइन वेदर अ पर्टिकुलर कम्युनिटी इज माइनॉरिटी और नॉट। सो देर इज अ लैंडमार्क जजमेंट ऑन दिस पॉइंट एंड द नेम ऑफ द जजमेंट इज TMA पाई फाउंडेशन। आप इस केस का नाम याद करेंगे, TMA पाई फाउंडेशन। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट जजमेंट है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। एंड यू विल हैव द, देखिए ये लिखा हुआ है इसमें, TMA पाई फाउंडेशन वर्सेस स्टेट ऑफ कर्नाटका 2002 का जजमेंट है। तो दिस इज द लैंडमार्क जजमेंट ऑन द माइनॉरिटी स्टेटस। और अब आपको पता है कि हमारे आर्टिकल 30 के अनुसार माइनॉरिटी कैन ऑल्सो एस्टेब्लिश देयर ऑन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन। ठीक है, तो अब अगर माइनॉरिटी को गलत बेनिफिट दिया गया, मतलब अगर कोई पर्टिकुलर कम्युनिटी माइनॉरिटी नहीं है और उसको हमने माइनॉरिटी का बेनिफिट दे दिया, सो दैट विल ऑल्सो बी अगेंस्ट द कॉन्स्टिट्यूशनल स्पिरिट ऑफ द आर्टिकल 30 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। सो हेयर दिस नेम ऑफ जजमेंट TMFI फाउंडेशन आर्टिकल 30 आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम योर एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू। आई हैव टोल्ड यू द मोस्ट रेलिवेंट इंफॉर्मेशन। नाउ वी कम टू नेक्स्ट, नाउ दिस इज द रेलिवेंट इंफॉर्मेशन एंड दिस विल नॉट बी आस्क इन द पैसेज, अदर इट विल ओनली बी आस्क इन द MCQ फॉर्म एंड द इंफॉर्मेशन इज राजीव कुमार टू टेक ओवर एज CEC। तो मतलब अब हमारे देश में एक नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर बने हैं जिनका नाम है राजीव कुमार। तो बस आपको इतना ही याद करना है, इससे ज़्यादा आपको याद करना नहीं है। देखिए आपको क्वालिटी इन्फॉर्मेशन पढ़नी है, समझनी है। एवरीथिंग इज नॉट इम्पॉर्टेंट फॉर एनी एग्जामिनेशन, सो ऑल दीज आर नॉट रेलिवेंट। सो दैट्स ऑल फॉर टुडे माय डियर स्टूडेंट्स। आई विल कम अगेन विद द नेक्स्ट द हिंदू न्यूज़पेपर और डेली एनालिसिस। टिल देन थैंक यू वेरी मच, गुड बाय।